एक हरे भरे जंगल में नदी के किनारे दो दोस्त रहते थे। एक तेज भागने वाला खरगोश जिसका नाम था चमक और एक शांत समझदार कछुआ जिसका नाम था सुकून। चमक हमेशा अपने तेज पैरों पर घमंड करता था। हर सुबह वो मैदान में दौड़ लगाता और पेड़ों के बीच से हवा की तरह निकल जाता। वो सबको कहता, इस जंगल में मुझसे तेज कोई नहीं, मैं सबसे आगे हूँ। सुकून बस मुस्कुराता रहता। वो धीरे धीरे चलता, नदी के पानी में अपना चेहरा देखता और कहता, जीत हमेशा तेजी से नहीं, सब्र से मिलती है। एक दिन जंगल में सारे जानवर इकट्ठा हुए और उन्होंने फैसला किया कि एक दौड़ का मुकाबला होगा ताकि सबसे तेज और समझदार का पता चले। चमक बोला, दोस्तों, चलो कोई मेरे साथ दौड़ में मुकाबला करे, देखते हैं कौन मुझसे आगे निकल सकता है। सब चुप रहे, लेकिन सुकून ने मुस्कुराकर कहा, अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हारे साथ दौड़ लगाऊंगा। सारे जानवर हंस पड़े। बंदर बोला, कछुए, तुम तो धीरे धीरे चलते हो, कैसे जीतोगे? सुकून ने शांत स्वर में कहा, देखते हैं कौन रुकता है और कौन चलता रहता है। अगली सुबह सारे जानवर मैदान में जमा हुए। दौड़ शुरू होने वाली थी। जो पहले नदी के दूसरे किनारे पहुंचेगा वही विजेता होगा। 1, 2, 3 आवाज गूंजी और खरगोश हवा की तरह भागा। कुछ ही पलों में वो बहुत आगे निकल गया। पीछे सुकून अपने भारी शेल के साथ धीरे धीरे रेंग रहा था, पर उसके कदम कभी नहीं रुके। थोड़ी देर बाद खरगोश ने पीछे देखा। कछुआ बहुत दूर रह गया था। वो हंसा और बोला, इतना वक्त तो मेरे पास है कि थोड़ा आराम कर लूं। वो एक पेड़ के नीचे बैठ गया, आंखें बंद की और नींद में खो गया। उधर कछुआ बिना रुके चलता रहा। सूरज ढलने लगा, पर उसने हार नहीं मानी। आखिरकार जब वो मंजिल पर पहुंचा, सारे जानवर तालियां बजा रहे थे। सुकून जीत गया, सब चिल्लाए। जब खरगोश जागा और दौड़ा, तब तक देर हो चुकी थी। जीत और सीख। खरगोश सुकून के पास आया, सर झुकाकर बोला, मैं हार गया दोस्त, तुमने कर दिखाया। सुकून ने मुस्कुराकर कहा, मैंने तुमसे मुकाबला नहीं किया चमक, मैंने बस अपने कदम रोकने नहीं दिए। उस दिन से खरगोश का घमंड मिट गया। वो हर सुबह सुकून के साथ नदी के किनारे बैठता, बातें करता। समय बीता, अब दोनों सच्चे दोस्त बन चुके थे। शुक्रिया दोस्तों हमारी वीडियो देखने के लिए। अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।